हेलो दोस्तों, ये है एक कप सिरप। इसमें आता है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, फेनिफेनरामाइड हाइड्रोक्लोराइड और गुआनिफेंसिन। इसका नाम है रेशिप्रेस है। ये स्मार्ट कंपनी की सबसे बेटर कंपनी की आती है। और ये खांसी, जुकाम, निमोनिया 5 साल से लेके 70 के अबव तक चल सकती है ये कफ सिरप। और ये खांसी के लिए सबसे अच्छी बेटर सिरप है। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। और ये कीटाणुनाशक होती है। और किसी के सर्दी जुकाम खांसी हो जाए तो अच्छी सिरप आती है। थैंक यू वेरी मच।